तो दोस्तों कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ ठीक हो। तो एक प्रॉब्लम निकल के आया मेरा XP-X10 का। मैं बैक कैमरा करके दिखा देता हूँ। XP-X10 है, इसका मतलब क्या है, एक छोटा सा प्रॉब्लम है, वो हम लोग आज ठीक करेगा। आपका भी हो सकता है ये प्रॉब्लम। क्या प्रॉब्लम देखिए, ये नहीं बजता है। देखिए ये नहीं बजता है, अगर बजेगा भी ये बजता है, ये नहीं बजता है। देखिए ये अगर ऐसे दे दिया पूरा एक बार ही बजते रहेगा ऐसे। ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम ठीक करूँगा। आप लोग आइए देख लीजिए वो हम प्रोग्राम कैसे ठीक करता है। पूरा कीबोर्ड खोलना पड़ेगा, वीडियो देखते रहिए। नाट लेकिन बहुत सारा है, इतना पूरा खोलने से टाइम लगेगा। पूरा नाट खोलना पड़ेगा एक एक करके। मैं वीडियो फास्ट कर दूंगा यहाँ से। सारा नट खोल लिया दोस्तों, सारा नट खोल लिया। इसे हम अभी क्या है, इसमें दो नट है, नट निकलना पड़ेगा। बहुत सारा नट है, एक नट अभी भी है अंदर में। तो मैं क्या करता हूँ, ये उल्टा कर देता हूँ, बस निकल गया। ये नट निकल गया, ये हो गया पूरा। ये अभी खुल गया, पूरा नट खोल लिया पीछे का। तो आगे से इसे क्या करेगा देखिए, ये खोलने का पहले ये पहले खोलना पड़ेगा। ये खोलने के बाद इसमें कुछ ये है, एक तार है, तार हम खोल लिया। ये देखिए, ये देखिए, ये भी हम खोल सकते हैं। ये भी खुल जाएगा। ये इसे रहने दीजिए, इसको खोलना पड़ेगा पहले। इसको इसे रहने दीजिए पहले, इसको रहने दीजिए। क्या हो गया, इसको रहने दीजिए दोस्तों। इसको खोलना पड़ेगा, इसको खोलना पड़ेगा। इसको खोलने के लिए इसमें ये दो नाट है, इसमें एक तो है नाट, ये हो गया एक, और कहाँ है, ये है, इसमें है नाट, इसमें है। ये दोनों में इस तरफ रख दिया, और कुछ है क्या, और नहीं है। देखिए ये खोल गया, देखिए दोस्तों ये खोल गया ना। इसमें प्रॉब्लम हो गया यहाँ से, यहाँ में है प्रॉब्लम यहाँ में। तो किसका, सभी इसका है ना। हम ज़्यादा आज टाइम नहीं है तो पूरा नहीं खोलूँगा, थोड़ा कम खोलूँगा। ऐसे खोलना पड़ेगा, ये स्प्रिंग है, देखिए ये स्प्रिंग है, ऐसे खोलना पड़ेगा। ये रख दिया, अब सफ़ा भी नहीं करूँगा मैं, इसका प्रॉब्लम है तो। और आसपास थोड़ा सा खोलना पड़ेगा। ये हो गया, ऐसे ऐसे खोलना पड़ेगा। ये स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग ऐसे खोलना पड़ता है। देखा दोस्तों, ये देखिए, ऐसे थोड़ा आसपास कम से कम 5-10 तो खोलना पड़ेगा, तब तो पता चलेगा क्या प्रॉब्लम हुआ। एक्चुअली टाइम मिलने से सारा ठीक करना था एक बार साफ करके, आज टाइम नहीं है, फिर खोलूँगा मैं। ये अभी ऐसे निकल के आएगा। देखिए क्या प्रॉब्लम हुआ, देखना पड़ेगा कौन सा क्या प्रॉब्लम है। अभी थोड़ा क्या प्रॉब्लम हो गया था, कुछ तो प्रॉब्लम हुआ था। क्या प्रॉब्लम हुआ था, अभी तक तो कुछ दिखाई नहीं दिया। अच्छा इसका प्रॉब्लम है, ये दोस्तों वाशर है, ये एक तो वाशर है, ये फट जाता है दोस्तों। ये देखिए, ये कहीं न कहीं, ये तो फटा नहीं अभी तक, ये फट जाता है लेकिन अभी तक फटा नहीं। ये तो ठीक है, फट जाने से ये प्रॉब्लम होता है। ये नहीं होने से भी चलता है, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये भी खुल गया ना, ठीक है, जो खोला तो खोलने दो। खुल गया ना, ये देखिए, ये फट गया। ये देखिए, ये देखिए, ये फट गया। ये
ये ऐसा वाला, ये नहीं होने से भी होगा, ये हम फेंक दूंगा, ये काम में नहीं है, वो फेंक दूंगा मैं। इससे क्या प्रॉब्लम है देखने के लिए, ये भी एक ठो वाशर गिरा हुआ है, ये देखिए, ये देखिए, ये भी फट गया, ये लंबा हो गया, ये भी फट गया, ये देखिए, ये काम में नहीं होगा, ये फेंकना पड़ेगा, थोड़ा गंदा काम है ये, लेकिन ठीक है, ये फटा नहीं है बेटा, फटा नहीं, ठीक है, अगर ठीक है तो ठीक है। इसमें और एक ये ठीक है ना, ये भी लगा देता हूँ मैं, ये ठीक है, ये भी लगा देता हूँ, ऐसे मतलब साउंड कम होता है ये लगाने से। ये भी ठीक है, ये भी जैसे ठीक है वो लगने तो, पर जो टूट गया ना उसको तो निकल देना पड़ेगा। ये हो गया, ये भी मैं खोल देता हूँ, क्या तो देखता है, थोड़ा गंदा काम है और दूसरा खोलना पड़ेगा, फटाफट करना है दोस्तों, मुझे जाना भी है एक जगह में। ये तो गिर गया, प्रॉब्लम क्या हुआ देखने के लिए हमको देखना होगा दोस्तों, ये तो पूरा वर्किंग किया हुआ है, प्रॉब्लम कहाँ है, क्या है। ऐसे तो प्रॉब्लम कोई दिखाई नहीं देता, कौन सा सभी करेंगे क्या, वोल्टेज डाउन हो जाता है। ये तो पूरा प्लास्टिक कोटेड है, तो धूल सोल जमा होता है। अभी क्या प्रॉब्लम है मालूम ही नहीं दोस्तों, प्रॉब्लम कौन सा है ये तो मालूम नहीं। देखिए चाबी कौन सा है, सबको ऐसे मैं साफ कर देता हूँ, एक बार फिर लगा के देखना पड़ेगा, है ना, ये लगा के देखना पड़ेगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ, है ना। तो इसको लगाने के लिए फिर हम एक बार क्या करेगा, ये लगा दूंगा, ऐसे ही एक बार इसमें लगा दूंगा, ऐसे देखिए दोस्तों, ये लगा दिया ना, लगा दिया, हम पावर देगा अभी, पावर कहाँ देगा, इसमें देखता हूँ, पावर तो मिल गया इसमें लाइट जल गया, देखा, लाइट जल गया ना इसमें, तो केबल लगाना पड़ेगा ना दोस्तों, केबल नहीं लगाया मैं इसीलिए नहीं बजा, ये केबल लगाना पड़ेगा, ये है ना, ये केबल इसमें लगाना पड़ेगा, इसमें कहाँ है, इसमें इस पर देखता हूँ, बज गया ना दोस्तों, अभी तो ठीक है दोस्तों, पूरा बज रहा है। हम अभी क्या प्रॉब्लम था मालूम नहीं, कुछ तो जाम होकर रखा था शायद, जाम होकर रखा था, इसलिए ये थोड़ा सा गंदा निकला, इसलिए ब्रश चाहिए था, ब्रश हम लाया ही नहीं, ब्रश उधर में था। तो आज तो टाइम नहीं है दोस्तों, आज रात में प्रोग्राम है, इसीलिए जल्दी मैं कर रहा हूँ, उधर जल्दी इसको खाली यही साफ कर देता हूँ मैं। अभी तो ठीक है फिलहाल, क्योंकि फिलहाल तो बज रहा है ना, ये गंदा ये सब हम निकल गए, आराम से करूँगा मैं एक दिन पूरा खोल के। देखिए अभी ये हो गया ना, मतलब ये सी हो गया ना, बी फ्लैट का नोट प्रॉब्लम था, ये प्रॉब्लम था, ये प्रॉब्लम था। बाकी तो ठीक ही है, ये तो ठीक है, मतलब ये भी फ्लैट था, ये भी फ्लैट था ना, ठीक है। ये नोट अभी मैं लगा देता हूँ, फिर से मैं फिटिंग
अभी कुछ नहीं है, जैसे खोला ऐसे फिटिंग करूँगा मैं। कुछ मतलब साइड में कुछ फंसा हुआ था इसलिए शायद गड़बड़ हुआ। ये जो एकदम छोटा सा ही काम है, फिर खोल के ठीक करने से और अच्छा है। फिर आज टाइम नहीं है दोस्तों, फिर पूरा फिटिंग करने कैसे फिटिंग करता हूँ देखा दो, वापस में फिटिंग करता हूँ। ये सब लगाने का भी एक तरीका है दोस्तों। ये सब लगाने का जैसे इसमें पीछे में लिखा हुआ है, जैसे A3 हो गया ना, मैं काला वाला पहले लगा लेता हूँ, काला वाला जो शार्प वाला वो जगह जगह में लगा देता हूँ। जैसे 2 हो गया, उसके बाद 2 छोड़ के एक छोड़ के ऐसे 3 हो गया ना, ऐसे इसमें लिखा हुआ है, काला में नहीं है। A3 बोल के ऐसे ऐसे देखिए। ए कौन सा होगा, ये हो गया मतलब ए, ये हो गया ए, ये जी नहीं है, ये ए हो गया ना A3, ये ए में ये देना पड़ेगा। ये हो गया आपका क्या है G2, मतलब 2 व 3 कोई दिक्कत नहीं है, जी खाली जी होने से ये जी नोट है। इसका क्या है ये देखना पड़ेगा, इसमें लिखा हुआ है B4, ये बी हो गया, ये नोट बी हो गया। ये देखिए पूरा कंप्लीट हो गया, लगा दिया। लगाने के बाद क्या करना है, एक खोल मत जाओ ऐसे, फिर स्प्रिंग लगाना है। कैसे लगाना है स्प्रिंग देखिए, ऐसा ऐसा करके लो, ऐसा ऐसा करके, मतलब ऐसे ऐसे करके इधर देख के ऐसे हाथ से लगाना होगा। थोड़ा दो एक दो बार तो मिस होगा, एक दो बार मिस होगा, मिस होने से भी कोई उपाय नहीं है। वाइट वाला मतलब थोड़ा छोटा है, इसीलिए काला में लगाना है वाइट। ये वाइट को जो सिल्वर, वाइट नहीं है एक्चुअली, सिल्वर का काला में लगाना है ऐसे। बस लग गया। फिर काला काला में पहले लगाना है, जितना काला चाबी है इस पर, ये भी वाइट है, ये काला में लगा दिया। और ये है तो है, ये पूरा काला में लगा दिया। मतलब थोड़ा साफ सफाई करने से ही ठीक है। ये कार्बन होता है, धूल धूल जमा होके ये प्रॉब्लम आता है। अभी ये हो गया थोड़ा सा रेड वाला, ये लगा दिया। देखिए कैसे लगाता हूँ, देखा दोस्तों कितना आसान है। खुद कर सकते हैं आप लोग भी घर में, ये साफ सफाई भी कर सकता है। टाइम नहीं मिलता, नहीं तो आज पूरा सफाई कर देता। एक पूरा दिन लगता है दोस्तों अच्छा से करने से, क्योंकि एक बार करने से 1 साल के लिए कोई दिक्कत नहीं। ये हो गया एक छोटा सा सर्विसिंग। अभी ये हम करेगा क्या, फिर से एक बार बगा के देखूंगा, ये लगा के ना, ये लगा देते हैं पहले, बस लगा दिया। और ये पावर ये दे दिया, ये भी दे दिया। कहाँ गया रे भाई, जल्दी करो। ये दे दिया, स्विच दे दिया, ये कीबोर्ड का स्विच दे दिया, कीबोर्ड का स्विच दे दिया। मशीन ऑन किया, ये क्या हो गया, ये कुछ गड़बड़ हो गया ना, इसमें लगा था, इसमें आज के लिए चल जाएगा दोस्तों, आज के लिए। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, आज ज़्यादा से ऐसा नहीं करना है, तो इसे फिट कर देता हूँ। ओके, फिर साउंड पावर ऑफ फिट कर लेता हूँ। जैसे जैसे खोलता है ऐसे ऐसे लगाना पड़ता है। बहुत सारा नाट है, हिसाब करके एक भी नाट रुकना नहीं चाहिए। सारा नाट लगाने से भी बहुत टाइम लगता है और खोलने में भी बहुत टाइम लगता है। तो सारा नाट अभी हो गया दोस्तों, सारा नाट में लगा लिया। अभी उल्टा हो गया, अभी बजा के देखता हूँ एक बार प्ले करके ना, फिर ये पावर लगाता हूँ। ये पावर लगा दिया, ये हम केबल लगा दिया, ये ऑन कर दिया। देखिए ऑन हो गया।
अभी बजेगा कि नहीं बजेगा। सारा नट लगा लिया अच्छा से। मेन ये प्रॉब्लम का मेन कल्प्रिट है वो वाशर दो, ये दो एक्चुअली ये जैसे नहीं टूटने से ठीक है, ऐसे टूट जाते हैं, मतलब ये टूट जाने से क्या होता है, ये अंदर घुस के जाम करके रखता है पूरा। ये अंदर में सारे में है, मैं आधा तो फेंक दिया था पहले एक बार 1 साल पहले। अभी ये से धीरे धीरे बजाते बजाते ये टूट जाता है, इसीलिए इसे प्रॉब्लम करता है। ये आज तो 2 फेंक दिया, ये फेंक दूंगा मैं तो, और देखना पड़ेगा, टाइम नहीं है आज, आप काम चला देते हैं। मेन प्रॉब्लम यही है दोस्तों, आपका कीबोर्ड में भी ऐसा प्रॉब्लम होता तो ये ठीक कर दीजिए, खोल के ये निकाल लीजिए। अभी बजा के देखता हूँ प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। देखिए अभी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया दोस्तों। जैसे ये प्रॉब्लम था ना, अभी बजता नहीं, अच्छा हो गया पूरा। सारा प्रॉब्लम ओ, हम पेन ड्राइव नहीं लगाया था इसलिए लूप्स नहीं आएगा। पेन ड्राइव नहीं लगाने से लूप्स नहीं आता दोस्तों। अभी आ जाएगा लूप्स। जैसे हम थोड़ा सा ऐसे दोस्तों घर में आप भी ठीक कर सकता है। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए सही हुआ है ना। ओके, बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।